हेलो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। एंड कैसे हो आप लोग? आई होप यू आर ऑल गुड। सो यार, आज की वीडियो में ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ उन सारे भाइयों के लिए तो जिन्होंने भी मतलब परचेज़ करी हुई है और जिनके पास भी मतलब है, क्योंकि काफ़ी लोगों के पास है। 2-3 महीना हो चुका है, उससे ऊपर ही हो गया। ये बाइक लॉन्च हुआ है अपनी NS 400, ठीक है, बजाज की पल्सर। सो इसमें कुछ मेजर इश्यूज़ हैं, बट मैं उसको मेजर नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा कि ज़्यादा मेजर नहीं है। सो टाइटल से थोड़ा बहुत आप लोग समझ गए होंगे, बाकी अच्छे से मैं आपको वीडियो में समझाऊँगा, ठीक है। तो वीडियो में बने रहिए और एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि भाई बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो क्या हो रहा है कि मेरे को आज एक कमेंट आया कि भाई आई ओन द सेम बाइक। एक बंदे का कमेंट आया, ओन द सेम बाइक एंड आई एम हैविंग सम प्रॉब्लम। किस चीज़ की प्रॉब्लम आई एम हैविंग? मतलब जो आगे का जो कंसोल है वहाँ से एक बजिंग साउंड आ रही है। सो उस भाई को पता नहीं है वो बजिंग साउंड कहाँ से आ रही है। मुझे भी पहले लगा कि कंसोल से आ रही है, बट मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि सेम प्रॉब्लम मैं फ़ेस कर रहा हूँ जब से मैंने बाइक ख़रीदी है। सो वो ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ये एक मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होती है कि कुछ नट वुट ढीला हो जाता है या सही से वो नहीं करते। बाकी क्योंकि न्यू बाइक्स में ही ऐसी आ रही है, और एक नहीं 2-3 बाइक, तो वो मैन्युफैक्चरिंग ही डिफेक्ट होता है। तो यहाँ से टंकी से वो एक कंसोल की एक साउंड आ रही है बजिंग वाली, जो कि बहुत इरिटेटिंग लगती है चलाते टाइम। अब वो आपको वीडियो में मे बी ना पता चले, बट जो भी लोग ऑन करते हैं उनको पता है कि भाई मैं किस चीज़ के लिए बात कर रहा हूँ। सो जैसे मैंने थ्रोटल दिया तो यहाँ से मुझे एक बजिंग साउंड आती है थोड़ी देर। ये जैसे आप ध्यान से अगर सुनोगे, अगर स्पीड में चलाओगे तो आपको वो बजिंग साउंड नहीं आएगी, बट अगर आप धीरे चलाते हो या तो आप थ्रोटल दे रहे हो, थ्रोटल जैसे दिया और ऐसे छोड़ दिया मैंने, मान लो ये देखो थ्रोटल दिया, ठीक है, और अब मैंने इसको छोड़ दिया और गियर डाउन कर दिया, इवन अभी भी नहीं आ रही साउंड। वो कभी ये देखो, तो यहाँ से मुझे टैंक के ऊपर की साइड से एक बजिंग साउंड आती है, ठीक है। एक बार ये ट्रैफिक खाली होने दो, फिर कंटिन्यू करता हूँ मैं। तो गाइस जस्ट चेक करो, मैं स्लो स्पीड में हूँ, एक बजिंग साउंड आ रही है, ठीक है। ये करके एक अजीब सी वाइब्रेशन एक आ रही है। हाँ देखो अभी आई, और होगा क्या, ये जैसे ही मैं हाथ लगाता हूँ ना तो वो नहीं आती, और इस साइड में हाथ लगाने से नहीं आती। सो जिनके पास भी NS 400 है, सो भाई ज़रा किसी बाइकों में अगर ऐसी प्रॉब्लम हो तो भाई उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आज मैं इसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ कि क्या है। अब मैं गया था कि जब मैंने बाइक ख़रीदी मुझे उसी टाइम साउंड आ गई थी, तो मैं जब घर लेके जा रहा था तब मुझे पता चला, क्योंकि उस टाइम तो टेस्ट राइड नहीं थी, बट बाद में मुझे पता चला कि यार ये तो बजिंग साउंड आ रही है। अब मेरे को लगा कि यार ये कॉमन तो नहीं है, तो मैंने शोरूम में गया, मैंने उनकी बाइक टेस्ट राइड करी, उनकी न्यू बाइक भी टेस्ट राइड करी, और जो टेस्ट राइड वाली बाइक होती है वो भी मैंने चला के देखी। सो उसमें ये साउंड नहीं आ रही थी। तो मैंने बोला, उन्होंने कहा कि कुछ नहीं भैया, आप फर्स्ट सर्विस में आ जाना, और ये ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है, वो टंकी के अंदर कुछ नट वट इधर उधर हो रहा होगा। बट यार देखो, दुख तो होता ही है, आपने न्यू बाइक ली और ऐसी चीज़ हो रही है, तो अच्छा नहीं लगता बिल्कुल भी। सो उसके लिए भाई हम लोग अब सर्विस सेंटर जा रहे हैं। मैंने ऑलरेडी बात कर ली थी, इवन तो मैंने कंप्लेंट भी डाल दिया था। सो आपका सर्विस सेंटर वाला ऐसा कुछ करता है तो आप कंप्लेंट डाल सकते हो भाई। बजाज का एक नंबर है, ठीक है, वो मैं आपको ऊपर स्क्रीन में डाल दूँगा, उस पर आप कॉल करो, उस पर आप अपनी क्वेरी बताओ। उसमें कॉल करके मतलब प्रेस 1 करना पड़ता है कि फॉर बजाज बाइक, और प्रेस 2 फॉर बाइक सर्विस रिगार्डिंग प्रॉब्लम, तो वो कस्टमर केयर होते हैं। तो सेकंड नंबर का आप दबाओ, फिर इंग्लिश या हिंदी आप सेलेक्ट करो लैंग्वेज। सो वो ऑन द स्पॉट कॉल ट्रांसफ़र हो जाती है, और आप जब कॉल पे बात करोगे तो उनको आप समझा सकते हो कि ऐसी ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, मैंने न्यू बाइक लिया है। क्योंकि आप भाई न्यू बाइक ले रहे हो ना, तो उस टाइम ही अच्छे से चलाओ। तभी मैंने वीडियो में अच्छा खासा बाइक को मैंने भगाया, और सारी मतलब उससे पता चल जाता है कि यार कोई मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट तो नहीं है, ठीक है।
तो प्रॉब्लम तो मुझे ये एक ही फेस हुई, एक और प्रॉब्लम भी मुझे फेस हुई, बट वो ना कॉमन है, वो सारी बाइक में कॉमन है, वो मैं आपको ना वीडियो में एंड में बताऊंगा जब ये इसका सॉल्यूशन पूरा मिल जाएगा। तो फ़िलहाल सर्विस सेंटर जा रहा हूँ, ठीक है, और मैं बताऊंगा कि क्या चार्जेस लगते हैं और क्या हुआ है न्यू बाइक में, क्या सॉल्यूशन है। ये जो बजिंग साउंड यो यहाँ से आ रही है अपर पोर्शन से, और वो वाइब्रेशन कैसे वो बिल्कुल हटानी है और वो क्यों आ रही है, वो मैं सब वीडियो में दिखाऊंगा। सो फ़िलहाल मैं सर्विस सेंटर ही जा रहा हूँ और वहाँ जाके आपको मैं दिखाता हूँ बंदा जब ये खोलेगा टैंक। सो मैंने पहले ही बोल दिया था कि भाई ज़्यादा कुछ नहीं खुलना चाहिए, तो उसने कहा नहीं ज़्यादा नहीं खुलेगा, बस टैंक खुलेगा, टैंक के जो नट वगैरह होते हैं। ये देखो आई, ये बीच में बजिंग साउंड जो मैंने आपको सुना रहा हूँ, ये चीज़ बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग कर रही थी कि मतलब बाइक बहुत स्मूथ है बट वो साउंड से ना, वो स्मूथनेस में मुझे पता चल जाता है। काफ़ी लोग ये चीज़ ना नोटिस नहीं करते, क्योंकि यार मैंने 4 बाइक बदली है भाई, मुझे 3 बाइक बदली है, मैंने चलाई है, कितने टाइम से चला रहा हूँ, सो पता चल जाता है, ठीक है। ये समझ लो मैकेनिक तो नहीं हूँ, बट इतना है कि भाई समझ आ जाता है कि कौन सी बाइक में क्या दिक्कत है चलाते टाइम में, हैंडल का। सो ये जो साउंड आ रही है ये इरिटेटिंग है। अब सीधा मैं जाता हूँ, आपको दिखाता हूँ सर्विस सेंटर में, इसलिए मैं सुबह निकल गया 9:30 बजे। सो अभी अराउंड 10 बज रहे होंगे। सो आप लोग भी सुबह जाना, क्योंकि भाई बजाज के पास बहुत भीड़ होती है भाई, क्योंकि एक हमारी बाइक KTM में क्या होता है कि मुश्किल से गिने चुने 3-4 बाइक ही के मॉडल ही तो है, 390 हो गई, 250 हो गई, 200 हो गई। बजाज में क्या है भाई, पल्सर की कितनी बाइक है, 160, 155, 180, 220 और 400 और 125, बहुत सारी, और स्कूटियाँ, मतलब इतनी बाइकें निकाल दी, तो उनके पास हमेशा भीड़ रहती ही है। सो इसलिए सैटरडे संडे में तो भाई मतलब ही नहीं है जाने का, और वैसे नॉर्मल मंडे टू फ्राइडे वीकडेज में जाओ और उसी दिन करवाओ, क्योंकि वो बंदा तसल्ली से करेगा और मैं बिल्कुल सामने ही करवाऊँगा अपना खुलवा के। सो बस आप पहुंच रहे हैं और फटाफट से, ज़्यादा वीडियो को लंबी नहीं रखेंगे, आपको डायरेक्ट मुद्दे की बात पे ही दिखाता हूँ। बट ये चीज़ समझानी ज़रूरी थी, ये बजिंग साउंड जो आ रही है मुझे आ रही है, क्योंकि आपको नहीं आ रही, क्योंकि सीधा आपको सर्विस सेंटर में मैं मिलता हूँ। ओके, तो गाइस ये चेक करो भाई, बाइक का जो है टैंक इन्होंने खोल दिया है और अब जाके पता चला कि भाई अंदर कितनी साफ़ है। और अब इसका जो बाहर का जो पोर्शन है टैंक कवर, अब इसमें जो मैकेनिक है सारे नट वगैरह टाइट कर रहा है पूरे। तो गाइस टैंक कवर खोल के इसके जो भी नट वगैरह है वो सारे टाइट कर दिए हैं और अलग से वो रख दिया बाइक का, ताकि सारे नट एक बार टाइट करेंगे उसके बाद ज़रा चेक करेंगे कि क्या सीन है। बट मेजर जो प्रॉब्लम है वो इस टैंक कवर में नहीं है, वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ किस में है। सो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तो पता चल गया, जैसे आप ये हार्ड रबड़ देख सकते हो, ये पीछे दोनों साइड है, बट ये जो फ्रंट की तरफ है ये एक साइड है, राइट की तरफ, लेफ़्ट साइड की तरफ नहीं है भाई, खाली है, जो कि यहाँ पे पेस्टिंग होनी चाहिए थी बट नहीं है। सो ये चीज़ की प्रॉब्लम है, इस वजह से ये जो वाइब्रेशन आ रही है इसीलिए ही आ रही है। सो ये देखो भाई, भैया ने ये जो हार्ड रबड़ है, ये जो एक साइड राइट साइड में लगा हुआ था, ये निकाल दिया है और ये वापस से टैंक फिट कर दिया है। क्यों? क्योंकि भाई ये जो हार्ड रबड़ एक साइड था, तो इसको ये लोग दिखाएंगे और इसका ऑर्डर करवाएंगे दूसरा, ताकि दोनों साइड एक जगह एक बार में लग जाए। सो भाई फाइनली मैं अपनी बाइक पे आ चुका, जो भी मुझे काम का करवाना था वो हो चुका और अब मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। अब मैं आपको पूरी बात बताता हूँ कि भाई क्या सीन हुआ, ठीक है। पहली बात तो भाई इनका सर्विस जो है ना भाई बहुत बेकार सिस्टम है, क्योंकि बहुत टाइम लगा दिया था इन्होंने। और सीन क्या हुआ, मैंने कंप्लेंट डाली हुई थी और सीधा मैं उस बंदे के पास गया नीचे, जो मेन बंदा है सर्विस का, उसको मैंने बताया ऐसे ऐसे। उसने सीधा सबसे पहले कहा कि भाई सब कुछ छोड़ो, एक बंदे को कहा जो करता है बंदा वर्कर, उसने कहा इसकी बाइक पहले करो। तो वो चीज़ मुझे इस बंदे की थोड़ी अच्छी लगी कि इसने ऐसा किया। अब मैं बताता हूँ, जो मैं कह रहा था कि ये जो बजिंग साउंड आ रही थी और जो वाइब्रेशन साउंड आती है आगे से, वो चीज़ किस चीज़ की है और वो क्यों हो रही है। आप लोगों ने जो पिछली वाली क्लिप देखी थी उसमें आपको समझ आ गया होगा
कि भाई वो क्या है, टंकी के अंदर जब उसने खोला तो यहाँ पे 2 रबड़ लगे हुए थे, उसे क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं, और रबड़ की तरह ही है, तो मतलब रबड़ नहीं है, कुछ हार्ड है, रबड़ हार्ड रबड़ में है। सो वो यहाँ पे जैसे बीच में लगी हुई थी, सो आगे की तरफ में भी एक यहाँ पे और एक यहाँ पे लगी हुई थी। सो इस बाइक में क्या था, सिर्फ एक ही जगह लगी हुई थी भाई, मतलब मैन्युफैक्चरिंग ही प्रॉब्लम थी और एक साइड ही लगी हुई थी। सो जिन भी भाइयों को ये प्रॉब्लम आ रही है ना, एक भाई का कमेंट आया था, सो उसको भी यही सेम प्रॉब्लम आ रही थी। भाई मैं कह रहा हूँ 100% जो ये वाइब्रेशन आ रही है ना, वो इसी चीज़ की थी कि यहाँ पे जो रबड़ होती है वो चीज़ हो गई ही नहीं, इसमें एक ही साइड थी और एक साइड नहीं थी, तो उसने वो एक साइड भी हटा दी, ठीक है, ताकि बैलेंस बन जाए, और इसके नट वगैरह थोड़ा टाइट कर दिया और लगा दी। हाँ, ये कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। परमानेंट सोल्यूशन के लिए उसने बोला कि वो जो ब्लैक कलर का जो रबड़ था वो चीज़ वो ऑर्डर पे ही आएगी। मैंने कहा यार ऐसी छोटी सी चीज़ ऑर्डर पे, ये चीज़ें तो इन्हें रखनी चाहिए। तो वो रबड़ ऑर्डर पे दे देंगे, और जब मैं इसकी फ़र्स्ट सर्विस करवाऊँगा उस टाइम पे वो दोबारा से यहाँ पे लगा देगा, जिससे कि टैंक में दोबारा वो ग्रिप आ जाएगी, क्योंकि वो जो रबड़ है वो एक पकड़ बनाता है टैंक पे, क्योंकि टैंक और जो अंदर का फ्यूल का वो जो ब्लैक कलर का जो टंकी अंदर का, उसके बीच में गैप होता है, ठीक है, ताकि वो वाइब्रेशन ना आए। तो ये कोई भी भाई टेंशन की बात नहीं है, कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही, और अब बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही, उसने जो हटा दिया उससे तो अब बिल्कुल भी नहीं आ रही। और 1% मुझे लग रहा है कि आ रही है वो फर्स्ट गियर पे, वो उसी का ही है कि वो जो उसने हटा दिया करके, तो वो थोड़ी सी आ रही है ये फर्स्ट गियर पे। ये देखो अभी जैसे मैंने ये चलाया तो थोड़ी सी आ रही है, बट पहले बहुत ज़्यादा ही आ रही थी, जो कि इरिटेट कर रही थी प्रॉब्लम। सो भाई फाइनली इसका सोल्यूशन मुझे मिल गया, और थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगा, यहाँ पे मेरा टाइम ख़राब ज़रूर करा इन्होंने, बट अच्छे दिन आ रहे हैं भाई। जो मुझे प्रॉब्लम मैं फेस कर रहा था वो चीज़ इन्होंने कर दिया। और मैं जो आपको कह रहा था कि कितने चार्जेस लिए, सो भाई मैंने न्यू बाइक ली है, सो मैंने कंप्लेंट डाली थी, मेरे से इन्होंने कोई चार्जेस नहीं लिए, मैंने कोई भी जॉब कार्ड नहीं बनवाया, क्योंकि भाई कंप्लेंट डालोगे तो ही आपको कोई भी प्रॉब्लम होगी वो आपको जल्द से जल्द करेंगे, क्योंकि कंप्लेंट से इनकी जॉब भाई रिस्क पे होती है। सो वो चीज़ इन्होंने कर दी और मेरे से कोई पैसे नहीं लिए। ये देखो हल्की हल्की एक साउंड आ रही है, वो भी फर्स्ट गियर में, क्योंकि जब वाइब्रेशन फर्स्ट गियर में ज़्यादा होती है इसलिए ही वो आ रही है, बट कोई बड़ी बात नहीं है भाई। अंदर जो 2 रबड़ है वो नहीं है, सो वो दोबारा से लग जाएंगे, और जो नॉइस है वो घर करके जो आ रही है, बजिंग साउंड, वाइब्रेशन, कुछ भी कह लो, वो चीज़ भाई लगती के साथ मैं कह रहा हूँ ज़ीरो हो जाएगी। अभी अगर 1% भी है ना, वो भी ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि अभी मैं पर्सनली अभी चला के आया, तब वीडियो मैंने नहीं बनाई थी, तो तब बिना हेलमेट की चला गया, तो ये अच्छे से सुनाए थे, और वो चीज़ भाई हट गई। एंड सबको ये चीज़ की भाई बहुत खुशी होगी कि भाई अगर किसी को भी ऐसी प्रॉब्लम कोई फेस कर रहा है तो उसको ये हो जाएगा। बाकी मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, सो बाकी अब मैं जो आपको बता रहा था, देखो ये वाली जो वाइब्रेशन की जो प्रॉब्लम है भाई, वो वही है 2 रबड़। अगर वो 2 रबड़ अगर आपके होंगे सही तो ही सही होगा, आपकी वाइब्रेशन नहीं आएगी, क्योंकि पहले ना एक साइड लगी हुई थी, ठीक है, अब क्या है वो दोनों साइड ही हटा दी, सो एक बैलेंस बन गया, बट स्टिल वो आवाज़ आ रही है, बट उसका सोल्यूशन पता चल गया है, जो कि अब मैं फर्स्ट सर्विस तक तो मैं वो करवा लूँगा फर्स्ट सर्विस में। सो दूसरी अब मैं जो एक चीज़ और बताने वाला था भाई, जिसके पास भी ये वाली बाइक है ना, उसको एक प्रॉब्लम क्या फेस हो रही हो कि बताऊँ। ये देखो मैं चला रहा हूँ और मैंने हाथ छोड़ा, ये बाइक देख रहे हो थोड़ी सी उधर जा रही है, अब मैंने बॉडी बैलेंस करके वापस इधर लेके आया हूँ, सो फिर से वो जा रही है। सो इस चीज़ का मैंने पूछा कि भाई ऐसा क्यों। अब जैसे मैं चला रहा हूँ, ठीक है, अगर मैं सीधा बैठ रहा हूँ ना, तो ये देखो उधर को जा रही है बिल्कुल, जो कि भाई मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लगी। तो इसका भी मैंने पूछा उनसे, और मैंने सारी न्यू बाइक चलाई NS 400 की, और सभी में ये वाला इशू आ रहा है। सो ये भाई एक कॉमन है ऐसे NS 400 में कि हल्की सी उधर को जा रही है।
अब इसमें भाई कुछ भी नहीं कर सकते। हाँ थोड़ा शायद चला के या टायर में एक साइड का वेट अगर लगा दे तो मे बी ये वाली प्रॉब्लम ना आए, बट होप सो जल्द से जल्द ये वाली चीज़ ठीक हो जाए। बाकी वीडियो अपनी इतनी रही, और अगर आपको ये वीडियो थोड़ी इन्फॉर्मेशन लगी हो और आपको हेल्प हुई हो इस वीडियो से तो भाई ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना। भाई बहुत ज़्यादा मुझे आपसे सपोर्ट मिलता आया और अभी भी मिल रहा है, सो उसके लिए भाई थैंक यू सो मच। और बाकी वीडियो को हम इतना ही रखेंगे। सो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। सी यू सून, बाय बाय, टाटा, टेक केयर।